मेरे हस्बैंड आने वाले होंगे और वो मुझे देखकर कहीं चौंक जाएंगे क्योंकि मैंने अपने पास में एक नकली पुतले को डाल रखा है। अरे यार आज तो बहुत ज्यादा थक गया। अरे ये क्या हुआ? ये किसको अपने पास में डाले पड़ी है? ये तो बहुत बड़ी धोखेबाज निकली, मुझे इससे ये उम्मीद नहीं थी। अरे यार अब मैं क्या करूँ? ये तो बहुत बड़ी धोखेबाज निकली। अब मैं इसे छोड़ूंगा नहीं, मैं स्टिक से मारता हूँ। 2 मिनट रुक जाओ, पहले मैं किमाड़ के पीछे जाकर थोड़ी इनकी बातें सुन लेता हूँ कि इनके बीच में क्या बातें हो रही है, फिर इसको बताता हूँ मैं आगे। अभी रुक साली, मेरे पास और कुछ चारा भी नहीं है तुझे जान से मारने के अलावा। तूने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा करा है। दोस्तों आगे जो होने वाला उसको देखने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अभी रुक साली, ये लेक तेरे बजे डालता हूँ। अरे ये कौन है? अरे बेबी तुम कब आ गए यहाँ पे? कब आ गए बेबी, कब आ गए? अब देख इसका मैं क्या करता हूँ। अरे ये तो एक पुतला है। अरे बेबी यार रहने दो, तुम मेरे साथ हर बार प्रैंक करती रहती हो। अरे तुम्हारे साथ प्रैंक हो गया, प्रैंक हो गया।